ये है हमारा TVS Wego अपर डिपर स्विच। इसका क्या हुआ आपको बताऊंगा अभी, ठीक है। इसका अपर डिपर उल्टा करके रखा है, ठीक है। ये इधर होना है, ये इधर होना है। अभी अपर डालेगा डिपर, डिपर डालेगा अपर। अभी हम ठीक करेंगे, आप लोग को भी दिखाऊंगा, ठीक है। देख लीजिए, हमारा ये गरम हो रहा है। আমি দেখাই আছো, চাই থাকক আপোনালোকে। अभी इसको निकालना पड़ेगा क्योंकि उल्टा हो गया, दोनों को निकाल देंगे, ठीक है। निकाल लिया, देखिए, अभी उल्टा लगाएंगे तभी हमारा। हेलो गाइस, सिंपल सा वीडियो है आप लोग के लिए। आपको थोड़ा भी अच्छा लगा तो लाइक कमेंट शेयर जरूर कर दीजिए, ठीक है। बाय बाय। अपर डिपर, ये अपर डिपर, डिपर में येलो, अपर में वाइट एंड रेड, ठीक है। वाइट वाला मिडिल में, ठीक है गाइस।